बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान एंड वंस अगेन वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बर्ड्स केयरिंग टिप्स विद उस्मान। नाज़रीन, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है कि परिंदों के बच्चों की टांगें क्यों खुल जाती हैं, उसकी वजह क्या होती है और बहुत ही आसान इलाज मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन, जब किसी भी परिंदे के बच्चे अंडे के अंदर से निकलते हैं, चाहे वो बच्चे कबूतर के हों या किसी भी तोते वगैरह के हों, तो उनके नीचे नेस्टिंग मटेरियल अगर ना रखा जाए, यानी कि तिनके वगैरह या लकड़ी का बुरादा वगैरह अगर ना हो, तो उसकी वजह से परिंदे के पाँव फिसल जाते हैं और फिसल कर खुल जाते हैं, जिसकी वजह से वो माजूर हो जाते हैं। इस मसले के हल के लिए ज़रूरी है कि जहाँ पर भी आप परिंदों की ब्रीड लेते हैं वहाँ पर नीचे आप नेस्टिंग मटेरियल तिनके वगैरह या लकड़ी का बुरादा ज़रूर रखें। और अगर ये मसला पेश आ जाए तो आप परिंदे की दोनों टांगों को, यानी कि उस बच्चे की दोनों टांगों को पकड़ें और रस्सी के साथ उसको बांध दें, दरमियान में मुनासिब फासला रख कर। हाँ, अगर आपको ये एक पिन होती है, कैचर इसे बोला जाता है, अगर ये मिल जाए तो ये सबसे बेहतर है। और साथ में आप ये कैप्सूल इस्तेमाल करवाएं, ये मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाता है। इंडोमेथासिन इसका नाम है। ये आप एक दिन में एक कैप्सूल इस्तेमाल करवाएं और 3 दिन आपने लगातार ये कैप्सूल इस्तेमाल करवाना है। इंशाल्लाह जो बच्चे मुतासर हुए हैं वो ठीक हो जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।